नमस्कार, प्रणाम। वीडियो में आप देख सकते हैं कि पक्षी को सांस लेने में दिक्कत हो रही है। इसके कई कारण हैं, जैसे बैक्टीरियल इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन, फंगल इन्फेक्शन। अगर पक्षी को सांस लेने में ऐसी समस्या है तो उसे तुरंत इलाज की जरूरत है। अगर प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं किया गया तो पक्षी मर सकता है। इसलिए प्रॉपर मेडिकेशन का जरूरत है। मैंने आपको पिछले वीडियो में दिखाया था कि पक्षी को 1 मिनट से भी कम समय में कैसे ठीक किया जाए। यह है वो वीडियो। वीडियो को ध्यान से देखें। आप देख सकते हैं कि पक्षी को सांस लेने में तकलीफ कम हो गई है। कुछ ही देर में आपको मैजिक दिखने लगेगा। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मैंने कौन सी दवा का इस्तेमाल किया। आप सोच रहे होंगे कि अभी तो कुछ हुआ ही नहीं है। बिहंग राज ने चिड़िया के मुंह में कुछ डाला और फिर उसे पिंजरे में बंद कर दिया। This time the magic is about to happen. All of you will be amazed after watching the video. अब आप वीडियो देखकर हैरान रह जाएंगे। अब जादू देखिए। अगर आपके पास ऐसा कोई तरीका है तो कमेंट करें। पक्षियों को श्वसन संबंधी समस्या क्यों होती है, ये जानने के लिए पक्षियों के रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में जानना आवश्यक है। ब्रीदिंग प्रॉब्लम का असली समस्या है ट्राकिया। पक्षी के श्वसन तंत्र की असली समस्या श्वासनाली में छिपी होती है। वीडियो में मैंने आपको पक्षियों के रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में समझाने की काफी कोशिश की है। लेफ्ट साइड में ट्राकिया का पिक्चर है। जब श्वासनली का मुंह बड़ा होता है तो अधिक हवा फेफड़ों में प्रवेश करती है। जब श्वासनली का मुंह छोटा हो जाता है तो फेफड़ों में कम हवा प्रवेश करती है। लंग्स में कम ऑक्सीजन पहुंचने के कारण सांस फूलने लगती है। अब मैं आपको कुछ रीजंस के बारे में बताऊंगा। एस्परजिलोसिस सांस की तकलीफ पैदा कर सकता है। फेफड़ों के संक्रमण से ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो सकती है। माइकोप्लाज्मा सांस की तकलीफ पैदा कर सकता है। ऑर्गन एनलार्ज होने पर भी कभी कभी ब्रीदिंग प्रॉब्लम क्रिएट होता है। एक और कारण है ब्रोंकियल ऑब्स्ट्रक्शन। ब्रोंकाइटिस कभी कभी सांस की तकलीफ का कारण बन सकता है। We should find out the reason. ब्रीदिंग प्रॉब्लम का और एक कारण है प्लूरल एफ्यूजन।
अब मैं कुछ इफेक्टिव मेडिसिन के बारे में बताऊंगा। फर्स्ट मेडिसिन है आर्सेनिक एल्बम। इस मेडिसिन को 200 पोटेंसी में यूज करना चाहिए। I used this medicine in the video. नेक्स्ट मेडिसिन है स्पोंजिया टोस्टा। इस मेडिसिन को 30 और 200 पोटेंसी में यूज करना चाहिए। अगर पक्षी की सांस लेने में तकलीफ हो तो कोई भी दवा सीधे मुंह में ना दें। यदि श्वास नली का मुंह बंद हो जाए तो पक्षी मर सकता है। इस मेडिसिन को आप यूज कर सकते हैं। ये है रेस प्लस केयर। ये पेट केयर इंटरनेशनल कंपनी का मेडिसिन है। ये इंडियन कंपनी का मेडिसिन है। नमस्कार।